Good morning, students. How are you all? Hope you all are fine and safe at your homes. This is Mrs. Amolika, your English teacher for class LKG. And today I will teach you sounds of vowel U. Essay 1 syllabus. We have to complete the essay 1 syllabus. Okay? So today we will learn about sounds of vowel U. Chapter 7. Okay? Read aloud. T-U-B, tub. T-U-B, tub. M-U-G, mug. We will learn about vowel U. You can see here U, T-U-B, tub. M-U-G, mug. C-U-P, cup. N-U-T, nut. H-U-T, hut. G-U-N, gun. S-U-N, sun. J-U-G, jug. B-U-S, bus. These are the words with the vowel of U. ये U के साथ जो vowel U है उसको यूज करा है इन वर्ड्स में. You can see here. Now read with phonetics. UB, up. UG, ug. UN, un. UP, up. UT, at. कैसे प्रोनाउंस करेंगे? इसके आगे आप कोई भी वर्ड लगा देंगे तो ये क्या हो जाएगा? जैसे आपने सी लगाया तो कब. अब यूज होगा पीछे. यू बी अब. यू जी अग. UN, un. UP, up. UT, at. तो ये इससे रिलेटेड वर्ड्स हैं जो आपको पढ़ने हैं. देखिए इसमें CUB, कब. TUB, टब. RUB, रब. HUB, हब. DUG, डग. देखिए ये अग स्टार्ट हो गया. ये UB चल रहा था, अब UG स्टार्ट हो गया. DUG, डग. JUG, जग. MUG, मग. RUG, रग. NUB, नब. RUM, रम. ये वाले एंड हो गया. अब कौन से चलेंगे? अन. अब इसमें चाहे आप B लगा लीजिए, बन. G लगा लीजिए, गन. होगा अन ही लास्ट में. ओके, तो BUN, बन. FUN, फन. RUN, रन. SUN, सन. BUD, बड. GUN, गन. ये बीच में इन्होंने अड दे दिया है. UD, अड प्रोनाउंस होता है. ओके, BUD, बड. अब UP वाले आ गए सारे. UP, अप. कप. पप. सप. टप. हग. अप. ओके, तो ये कैसे प्रोनाउंस होते हैं? अप. CUP, कप. PUP, पप. SUP, सप. TUP, टप. ये UG वाला है, हमने इधर किया था लर्न. ये आपको लर्न करने ये वर्ड्स. पूरी एक्सरसाइज, पूरा लेसन, चैप्टर इन वर्ड्स के ऊपर है. तो यू हैव टू लर्न दीज वर्ड्स. HUG, हग. UP, अप. अब अट आ गया. UT. BUT, बट. CUT, कट. HUT, हट. NUT, नट. तो ये वर्ड्स आपको पढ़ने हैं जैसे मैंने पढ़े हैं. ठीक है, आपको रीड करना है एंड देन यू हैव टू राइट इट इन योर नोटबुक्स. और ये वर्ड्स आपको लर्न करने हैं. ओके,
ये वाले वर्ड्स और ये वाले वर्ड्स आपको लर्न करने हैं. यू हैव टू लर्न दीज वर्ड्स, तभी आप आगे एक्सरसाइज कर पाएंगे. तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे. अभी आपको ये करना है. ओके, थैंक यू.